2017 में एक विशाल बर्फ का पहाड़ एंटार्क्टिका प्रायद्वीप के पूर्वी हिस्से से टूटकर अलग हुआ था। जब ये पहली बार टूटा था तब ये लग्जमबर्ग से बड़ा था और माउंट माइकल की लावा लेक से 2 लाख गुना ज्यादा बड़ा। तो एक बार आपको आपका बर्फ का पहाड़ या उसका एक टुकड़ा मिल जाए और आप लावा में इसे गिरा दें, फिर क्या होगा? सबसे पहली चीज जो आप देखेंगे वो होगा तुरंत होने वाला भाप का एक धमाका।